हेलो गाइस, वेलकम टू न्यू ब्लॉग। जैसे देख सकते हैं आज हम आपको स्प्लाइस करना दिखाएंगे। स्प्लाइस कैसे होती है, फाइबर स्प्लाइस। ये हमने मशीन ऑन कर दी है, देख सकते हैं आप। जैसे कि कॉम्टेक की मशीन है, तो आज हमारे इंजीनियर साहब हमको स्प्लाइस करके दिखाएंगे। तो इंजीनियर साहब, ये क्या है आपके हाथ में? ये है पैच कोड। पैच कोड। तो अब क्या, ये कटर है। ठीक है, अब आप इसको क्या ऐसे पकड़ना पड़ता है, ऐसे। अच्छा, हाँ, यूं पकड़ना पड़ता है। इसको पहले वाले जो है, ये जो है इसमें लगा के छीलना पड़ता है। ठीक है, ठीक है। अब इसके बाद क्या करेंगे आप? अब इसके बाद इस वाइट वाले को छीलेंगे। हाँ, इसके बाद ये वाइट वाले को छीलना पड़ेगा। इसके लिए सेकंड वाले पे छील दिया। ठीक है, सेकंड वाले से छील के इसको, सेकंड वाले को छील के अब फिर इसको और एक बार छीलना पड़ेंगे चौथे नंबर से। हाँ, फोर्थ नंबर से। तीसरा वाले से। ठीक है, तीसरा। ठीक है, अब इसको क्या करेंगे? साफ कर दिया, टिश्यू से वगैरह उसमें से साफ कर लेना। ठीक है, फिर इसमें काटना पड़ता है। ठीक है, ठीक है। ये स्प्लिटर के लिए, स्प्लिटर वगैरह पैच कोड के लिए पहले फर्स्ट नंबर पे। ठीक है, फर्स्ट नंबर इसमें 2 पोर्ट होता है, फर्स्ट और सेकंड। ठीक है, फर्स्ट नंबर से काटना पड़ता है। अब इसको कहाँ लगाओगे? इसमें लगाना पड़ता है। इसको उठा के यूं लगाना पड़ता है। रुको 1 मिनट। ठीक है, ऐसे पकड़ना पड़ता है, पकड़ के यूं डाल के लगाना पड़ता है। यूं इसको लगा दो। ठीक है, बस। इसके बाद क्या है, यहाँ पे दिख जाएगा आपको कि कैसे है। और ये ऑटोमेटिक मशीन है, अपने आप ही साफ कर देगी इसको। कभी फील्ड में काम करना हो तो जरूर स्लिप डाल लेना, याद करके। ऐसे डालते हैं स्लिप। ऐसे डाल के फिर जैसे बताया था सेकंड नंबर पे, थर्ड नंबर पे। अब इसी को वही वाला प्रोसीजर करेंगे, इसके साथ इसको काटेंगे फर्स्ट नंबर से। और हम इसको दोबारा यहाँ पे प्लेस कर देंगे मशीन के अंदर। अब ये दोनों बंद हो जाएगी। इसके बाद यहाँ पे देखेंगे आप, दोनों पैर आ चुके हैं और ये जुड़ गए। अब हम इसको बाहर निकाल लेंगे। इसको ऐसे करके निकालना पड़ता है। पहले एक को करना पड़ता है, ऐसे स्लिप को पकड़ के यूं एक को उठाना, फिर इसको होल्ड करके रखना, फिर इसमें उठा के। तो रूप कुमार जी, एक चीज और बताइए, अब इसको हीट कैसे करेंगे? वो भी मैं दिखाऊंगा, रुक जाओ, सवाल करो थोड़ा सा। इसको बंद कर दिया, फिर ये वाला चीज को उठाना है, उठा के यूं पकड़ के। यहाँ पर हीट का बटन भी है, जब ना जले तो लाइट, तो हीट का बटन दबा देना। देख सकते हैं आपने, इसने जैसी फाइबर को अंदर डाला, यहाँ पे हीट की लाइट जल चुकी है। अब ये 10 या 15 सेकंड के अंदर हीट हो जाएगी। अगर ना जले तो समझ जाना हीट नहीं हो रहा है। अब ये हीट हो चुकी है, देखो ये फाइबर निकालेगा। अब ये आपको आपके सामने ही है, ये पूरी की पूरी ऐसे हीट हो चुकी है। तो इसी के साथ ये हमारा पहला व्लॉग था, जो कि आप लोग देखिए और सीखिए फाइबर स्प्लाइस कैसे होती है। जय श्री राम।